नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल होम्यो डॉक्टर पीयूष पे। और आज हम बात करने वाले हैं प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन यानी कि पीएसएम का सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक वूपिंग कफ की जो अक्सर 15 या 10 मार्क्स में फुल क्वेश्चन आता है। तो चलिए शुरू करते हैं। वूपिंग कफ ऑल्सो नोन एज पर्टूसिस। तो एग्जाम में अगर वूपिंग कफ, पर्टूसिस, हम आगे देखेंगे कि 100 डे ऑफ कफ, इन तीनों में से कोई भी क्वेश्चन आए तो आपको यही लिखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। वूपिंग कफ एन एक्यूट इन्फेक्शियस डिसीज यूजली ऑफ द यंग चिल्ड्रन कॉज बाय बॉर्डेटेला पर्टूसिस बैक्टीरिया। ये आपको इंट्रोडक्शन में लिखना है कि एक्यूट इन्फेक्शियस डिसीज है वूपिंग कफ और यंग चिल्ड्रन में ज़्यादा होता है और बॉर्डेटेला पर्टूसिस बैक्टीरिया से होता है। इस बैक्टीरिया का नाम कैसे याद रखेंगे? तो कोई भी एक आपका दोस्त है कि जो आपको हर रोज़ फ़ोन करता है, उसका नंबर बॉर्डेटेला पर्टूसिस के नाम से ऐड कर दीजिए। आपको 2-3 दिन में इसका नाम याद रह जाएगा और ऐसे ही रह गया है तो कोई बात नहीं। और आगे देखते हैं। तो चाइनीज कॉल इट 100 डे ऑफ कफ। चाइनीज इसको 100 डे ऑफ कफ के नाम से भी जानते हैं। तो अब आगे देखें तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट। तो ये मैं सब जो पढ़ा रहा हूँ वो के पार्क की टेक्स्ट बुक है ना, प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन, उसमें से पढ़ा रहा हूँ। तो आप उसमें भी जाके देख सकते हैं। चलिए तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट देखते हैं। पर्टूसिस इज एन इम्पोर्टेंट कॉज ऑफ डेथ इन वर्ल्ड वाइड इन इन्फेंट्स। जो पर्टूसिस है वो इम्पोर्टेंट कॉज है डेथ का इन्फेंट में। ड्यूरिंग 2018 अबाउट 1,51,000 cases are reported globally and DPT immunization rate is 86%। यानी कि 1,51,000 केस आए थे 2018 में और जो इम्यूनाइजेशन रेट था वो 86% था। और अब इंडिया की बात करें तो इन इंडिया देयर इज मार्केट डिक्लाइंस ऑफ डिसीज आफ्टर लॉन्च ऑफ यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। यानी कि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम आने के बाद इंडिया में जो ये डिसीज है इसकी डिक्लाइन देखने को मिली है। ड्यूरिंग 1987 1.63 lakhs cases reported, where during 2018 only 8,006 cases are reported, showing declines of 88%। यानी कि 1987 में 1.63 लाख केस थे और 2018 में 18,006 केस ही रिपोर्ट हुए थे। यानी कि 88% का मतलब जो डेक्लाइन है वो देखने को मिला है। इतना लिखना है आपको। ये 15 मार्क्स का क्वेश्चन है, इसलिए ये सब लिखना जरूरी है। अगर शॉर्ट नोट में 5 मार्क्स में पूछता है तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब आगे देखें तो एपिडेमियोलॉजिकल डिटर्मिनेंट्स उसमें एजेंट फैक्टर्स। तो एजेंट है बॉर्डेटेला पर्टूसिस, ग्राम नेगेटिव एरोबिक बैक्टीरिया। सोर्सेज ऑफ इन्फेक्शन देखें तो बी पर्टूसिस इन्फेक्ट्स ओनली मेन। यानी कि एक्टिव केस है जो वो एक्टिव केस है जिस पेशेंट का, वो सोर्सेज ऑफ इन्फेक्शन कहलाता है। अब आगे देखें तो इन्फेक्टिव मटेरियल, नेजोफेरेंजियल एंड ब्रोंकियल सिक्रीशन विच आर इन्फेक्टिव। मतलब कि जो नेजोफेरेंजियल एंड ब्रोंकियल सिक्रीशन है कि जो इन्फेक्टिव है वो इन्फेक्टिव मटेरियल कहलाता है। इन्फेक्टिव पीरियड वीक आफ्टर एक्सपोजर टू 3 वीक्स। मतलब कि आफ्टर एक्सपोजर 1 वीक के बाद वो इन्फेक्टिव पीरियड शुरू होता है तो 3 वीक तक चलता है। एजेंट फैक्टर फिर से देखें तो एजेंट फैक्टर में सबसे पहले एजेंट का नाम लिखने का,
फिर सोर्सेस ऑफ इन्फेक्शन, मतलब कि जो कौन सा सोर्स है कि जिससे इन्फेक्शन होता है, तो सोर्स तो मेन ही है। दूसरे कोई प्राणी में ये इन्फेक्शन नहीं देखने को मिलता। इन्फेक्टिव मटेरियल का नाम लिखने का और इन्फेक्टिव पीरियड का नाम, इन्फेक्टिव पीरियड लिखने का। वर्स्ट फैक्टर देखे तो एज, इन्फेंट्स एंड प्री स्कूल चिल्ड्रन हैज हाईएस्ट इंसिडेंस बिलो द 5 years, मतलब कि जो इन्फेंट एंड प्री स्कूल चिल्ड्रन है उनमें ये हाईएस्ट होता है। अब सेक्स देखे तो मोर इन फीमेल देन मेल, मतलब फीमेल में मेल के से ज़्यादा केस नोटिस हुए हैं। इम्यूनिटी देखे तो रिकवरी फ्रॉम पर्टूसिस और वैक्सीनेशन इज गिव इम्यूनिटी। ऐसे ASI, इसको होस्ट फैक्टर को ASI के नाम से याद रख सकते हैं। अब एनवायरमेंटल फैक्टर देखे तो सीजन, विंटर एंड स्प्रिंग सीजन, ओवर क्राउडिंग, इम्यूनो सप्रेस्ड चिल्ड्रन, इन सब फैक्टर से वूपिंग कफ मतलब विंटर और स्प्रिंग सीजन में ज़्यादा होता है। ओवर क्राउडिंग से ज़्यादा फैलता है। इम्यूनो सप्रेस्ड पेशेंट हो तो उनमें जल्दी से हो जाता है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन देखे तो ये इम्पोर्टेंट लिखना ही है आपको। तो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन इन डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विथ इन्फेक्टेड पर्सन, इट टाइम पेशेंट स्नीज और टॉक्स और ड्रॉप स्प्रेड इन एनवायरमेंट, मतलब जब पेशेंट ऐसे स्नीज और टॉक मतलब बोलेगा तो स्प्रेड इन्फेक्शन एनवायरमेंट में स्प्रेड होगा और फिर दूसरे आदमी को लगेगा उसका इन्फेक्शन। अब इंक्यूबेशन पीरियड देखे तो 7 to 14 days बट नॉट मोर देन 3 weeks, मतलब 7 से 14 दिन इसका इन्फेक्शन पीरियड है। 3 वीक से ज़्यादा ये नहीं चलता। क्लिनिकल कोर्स देखे तो 3 स्टेज में होता है। क्लिनिकल कोर्स अकर इन 3 स्टेज। अब कैटेरल स्टेज सबसे पहले तो लास्टिंग फॉर 10 days, इट इज़ कैरेक्टराइज बाय, मतलब जो कैटेरल स्टेज है फर्स्ट स्टेज वो 10 days तक रहता है। और उसके सिम्टम्स क्या क्या होते हैं तो कफ, कोराइजा, स्नीजिंग, लेक्राइमेशन, एनोरेक्सिया, मेलाइज यानी चक्कर आना, कफ एकइंग एट नाइट, मतलब रात में ज़्यादा कफ होना। पैरोक्सिस्मल स्टेज लास्टिंग फॉर 2 to 4 week, जो पहला स्टेज था कैटेरल स्टेज वो 10 लास्टिंग फॉर 10 days, और जो दूसरा स्टेज है पैरोक्सिस्मल स्टेज वो लास्टिंग फॉर 2 to 4 week। कफ रैपिड कंजम्पटिव विथ हाई इंस्पिरेशन, मतलब उसका जो श्वास लेने की प्रोसेस है वो ज़्यादा हो जाएगी। फॉलोड बाय वॉमिटिंग, साइनोसिस एंड एफनिया भी छोटे बच्चों में देखने को मिल सकता है। कन्वर्जन स्टेज ये सब पेशेंट में नहीं देखने को मिलता। अगर किसी ने ट्रीटमेंट नहीं कराई तो कन्वर्जन स्टेज आता है तो लास्टिंग फॉर 1 to 2 week। इन्फेंट में अकर कन्वल्सिव अटैक, मतलब इन्फेंट में कन्वल्सिव अटैक भी आ सकता है अगर ट्रीटमेंट नहीं कराई तो ये इसका 3 जो पीरियड है वो आपको याद रखना है। मतलब कौन कौन से तो कैटेरल स्टेज, पैरोक्सिस्मल स्टेज और कन्वल्जन स्टेज। अब कंट्रोल ऑफ वूपिंग कफ ये तो PSM में लिखना ही होता है। PSM में अगर कंट्रोल नहीं लिखा तो आधे मार्क्स कट जाएंगे और एग्जामिनर यही देखता है कंट्रोल ऑफ वूपिंग कफ। तो केसेस एंड कॉन्टेक्स्ट, सबसे पहले केसेस देखे तो अर्ली डायग्नोसिस, आइसोलेशन एंड ट्रीटमेंट ऑफ द केस, मतलब केस का अर्ली डायग्नोस करो, उसका आइसोलेशन मतलब उस चिल्ड्रन या पेशेंट को अलग रखो, एंड ट्रीटमेंट उसकी ट्रीटमेंट करो। अब कांटेक्ट की बात करें तो ये मैंने गलती से ऊपर लिख दिया है, नीचे आए कांटेक्ट में आता है तो एडवाइज पेशेंट टू वियर मास्क एंड स्टे अवे फ्रॉम अदर चिल्ड्रन फॉर सम डेज, मतलब पेशेंट को जो पेशेंट है वो कोई भी चिल्ड्रन या बूढ़ा आदमी या बूढ़ा मैन, मतलब उसको बोल सकते हैं कि मास्क पहने, और अदर जो दूसरे जो चिल्ड्रन या इम्यूनो सप्रेस्ड पेशेंट है उनसे दूर रहने का थोड़े दिन के लिए कॉन्टेक्ट्स में आएगा। अब एक्टिव इम्यूनाइजेशन की बात करें तो नेशनल चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम एज कंबाइंड
TNDTWP मतलब नेशनल चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है, वो वैक्सीन देता है। DPT और DTWP ये दो वैक्सीन है पर्टूसिस की, आपको लिखना ही है। और जो इंडिया में जो यूज़ होती है वो वैक्सीन है DPT यानी डिप्थेरिया, पर्टूसिस और टीटेनस, तीनों की वैक्सीन साथ में दी जाती है। डिप्थेरिया, पर्टूसिस एंड टीटेनस 1 month ऑफ साइमल्टेनियसली 3 डोज देने के होते हैं। 3 डोज स्टार्ट एट 6 वीक विथ मतलब जो 6 वीक का जो जब बालक होता है तो उसको ये फर्स्ट डोज देना होता है। फिर कितने 1 मंथ के इंटरवल में दूसरा डोज, और फिर बूस्टर डोज है वो 18 से 24 मंथ के बीच में देना होता है। तो आपको सब समझ में आ गया होगा। थैंक यू वेरी मच दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए। ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। और मेरे प्लेलिस्ट में जाके दूसरे वीडियो भी मेडिसिन, रेपर्टरी और सब कम्युनिटी मेडिसिन इन सब सब्जेक्ट के देख सकते हैं। तो